अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद यही करती हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल इन सुंदर्स वर्ल्ड। आज की वीडियो में लेकर आई हूँ आपके लिए नेक के खूबसूरत से डिज़ाइन। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मौसूल हो सकें। आपको इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत गलों के डिज़ाइन देखने को मिलेंगे, इसीलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और अगर इन डिज़ाइंस के अलावा आपको डिज़ाइन चाहिए तो आप मेरे चैनल को ज़रूर विज़िट कीजिएगा। वहाँ आपको फ़ैशन के ज़्यादा से ज़्यादा आइडियाज़ मिलेंगे, चाहे वो नेल पेंट्स के हों, आई शेडोज़ के हों या फिर हेयर स्टाइल्स हो, कपड़ों से रिलेटेड कोई भी हो, दामन, नेक या इसके अलावा गलों के ये ट्राउज़र के बाजुओं के डिज़ाइन आपको मिलेंगे। बच्चों के, बच्चियों के, जेंट्स के कपड़ों के डिज़ाइन तो आप ज़रूर एक मरतबा मेरे चैनल को विज़िट कीजिए। और अगर वीडियोस पसंद आएँ तो लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को शेयर किया कीजिए। वीडियो देखकर आपको अंदाज़ा हो ही रहा होगा कि किस कदर खूबसूरत डिज़ाइंस हैं नेक के। ये बहुत ही आसान डिज़ाइंस हैं, लेकिन जब आप पहनेंगे तो वो आपके कपड़ों को चार चांद लग जाएंगे। अगर आप किसी भी फंक्शन के लिए या आप कैजुअल ड्रेसेस भी बना रहे हैं तो आप इन गलों को ज़रूर बनाइएगा। वैसे भी गर्मियों के कपड़ों में गलों के डिज़ाइंस अच्छे लगते हैं। सर्दियों में तो स्वेटर्स वगैरह के नीचे गले हमारे छुप जाते हैं, लेकिन गर्मियों में नेक डिज़ाइंस बहुत खूबसूरत लगते हैं। इस वीडियो में ज़्यादातर आपको की होल डिज़ाइन, साइड होल डिज़ाइंस नज़र आएंगे। ये आजकल ट्रेंडिंग में हैं और ये हमारे कपड़ों को खूबसूरत बनाते हैं। बहुत ही उम्दा, मुनफरिद, दिलकश डिज़ाइंस हैं जो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ और मुझे यकीन है कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।